अच्छा जी कैसे हैं आप लोग आई नो कि मैं बहुत टाइम के बाद रेसिपी अपलोड कर रही हूँ मैं बहुत ज़्यादा बिजी थी लेकिन अब जो है इन मैं हर दूसरे तीसरे दिन आपके साथ न्यू न्यू रेसिपी शेयर करती रहूँगी आज ही हमने बनाई है बीफ़ निहारी बहुत ही मज़ेदार सी जूसी सी और इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और इतनी ज़बरदस्त सी लग रही थी ना ये जितनी दिखने में अच्छी लग रही है उतनी खाने में तो चले से बनाना स्टार्ट करते हैं बिसमिल रहीप यहाँ पर जी हमने हाफ कप ऑयल एड किया ऑयल गर्म हो गया तो उसके बाद हम इसमें बीफ़ एड करेंगे जो कि हाफ़ कुक था अच्छा मैंने आपको पहले भी बताया तो मैं जब भी बीफ या मटन लेती हूँ तो हाफ उसे पहले कुक करती हूँ हाफ़ बॉयल करके फिर उसके बाद जो है मैं उसे बनाती हूँ अब इसको हमने ऑयल में अच्छे तरीके से फ़्राई करना है उसके बाद ही हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट टू टी स्पून और उसके बाद इसको अच्छे तरीके से ऑयल में हम भूनेंगे ताकि इसकी स्मेल जो होती है ना वो बहुत ही अजीब सी लगती है ना तो वो अच्छे तरीके से निकल जाए इस वजह से मैं गोश्त हो या मटन हो मैं उसको बहुत ज़्यादा भूनती हूँ उससे क्या होगा कि टेस्ट भी अच्छा आएगा और स्मेल भी ख़त्म हो जाएगी लेकिन हाँ थोड़ा सा हाथ में दर्द हो जाए लेकिन खैर है टेस्ट तो अच्छा मिलेगा ना आपको ठीक है जी जब गोश्त अच्छे तरीके से भुन जाए तो उसमें हमने पानी ऐड करना है अच्छा यहाँ पे मैं दो ग्लास पानी ऐड करूँगी और उसके बाद मैं दूसरा पानी ऐड करूँगी ठीक है और जी पेशा खिदमत है हमारे खूबसूरत से साबित मसाले सौंफ लिया है हमने टू टी स्पून काली मिर्च लिया हमने टू टी स्पून कुछ जो है हमने आ, बड़े इलायची लिए कुछ छोटी इलायची लिए ठीक है जी क्वान्टिटी आप देख सकते हैं गोश्त के अकॉर्डिंग आपको उसमें क्वान्टिटी ऐड करनी है ज़ीरा लिया है टू टेबल स्पून ज़ीरा हमने ज़्यादा लिया है धनिया भी हमने ज़्यादा लिया टू टी स्पून और तेज़ पते इन सब मसालों को ग्राइंड करके रख दिया पेशा खदमत है ग्राइंड मसाला ठीक है जी अब इसमें हम हल्दी ऐड करेंगे वन टी स्पून हमने इसमें हल्दी ऐड करनी है इसी मसाले में और वन टी स्पून हमने इसमें रेड चिलीज़ पाउडर ऐड करना है और उसके अलावा नमक ऐड करना है सारा मसाला अब अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे और अभी से ही हमने सारी चीज़ें इसमें ऐड कर देनी गोश्त में हमने कुछ भी ऐड नहीं किया है और आपको मैं बताती चलूँ कि निहारी थोड़ी सी स्पाइसी होती है तो बाद में भी हम इसमें थोड़ी सी चिली फ्लेक्स भी ऐड करेंगे ठीक है जी तो अभी जो है हम इसमें ये मसाला ऐड करेंगे मैं यहाँ पर तीन टेबल स्पून यूज़ कर रही हूँ बिकॉज़ गोश्त जो है हमारा वो वन के जी से थोड़ा ज़्यादा है तो आप अपनी गोश्त की क्वांटिटी के हिसाब से मसाला ऐड कीजिएगा और अगर थोड़ा सा मसाला रह गया है तो ये आप रख सकते हैं दोबारा निहारी बनाएं तो उसमें आप ऐड कर सकते हैं ठीक है जी लेकिन जो फ्रेश मसाला होता है ना उसकी कुछ बात ही अलग होती है ठीक है जी तो मसाला ऐड करने के बाद भी हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है और उसके बाद इसको ढक दे के रख देना है अब हम इसको तकरीबन 20 मिनट तक अच्छे तरीके से पकाएंगे और ये देखिए पानी भी खुश्क हो चुका था इसको मैंने अच्छे तरीके से भून लेना है और इतनी प्यारी सी खुशबू आ रही थी ना कि मैं आपको क्या बताऊँ निहारी तो मेरी फेवरेट है मतलब देख के ही इतना मज़ा आ रहा था ठीक है जी तो ये इस आपने लाजमी ट्राई करना है उसके बाद ही अब हम फाइनल पानी इसमें ऐड करेंगे और ये जी ये लिया है हमने आटा और यहाँ पे मैंने तीन टेबल स्पून आटा लिया है उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे आटे की लई बना के हमने इसमें ऐड करनी ताकि इसकी ग्रेवी थिक बने ठीक है जी अभी आपने जिस तरह आटा लिया है ना अगर थोड़ा कम या ज़्यादा हो जाता है अगर ज़्यादा हो जाता है तो कोई इशू नहीं अगर कम हो जाता है थोड़ा और आटा आप इसमें ऐड कर लें और एक पेस्ट बना के इसमें एंड में आपको ऐड करनी है एंड में मतलब दस मिनट पहले इसको ऐड करने के बाद दस मिनट हमने इसे पकाना है आई नो कि मैं आज बहुत ज़्यादा बोल रही हूँ लेकिन मैं थोड़ी सी एक्साइटेड हूँ काफ़ी टाइम के बाद रेसिपी अपलोड कर रही हूँ ठीक है जी तो यहाँ पे देखिए मज़ेदार सी नारियों मेरी रेडी है और अब हम इसे डिश आउट करेंगे और नहीं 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 नहीं, नहीं रुकी एक काम तो अभी बाकी है जो कि नारी की जान है उसके अलावा तो नारी अधूरी है <laughs> जी हाँ जी तड़के की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पे थोड़े से प्याज हमने फ्राई करने हैं एक प्याज लिया था हमने और हाफ़ टी स्पून जीरा ठीक है जी और ये आ गई हमारे चिली फ्लेक्स और इसको अच्छे तरीके से हमने ऑयल में गरम करना है और उसके बाद आप मैजिक देखिए तो ये देखा आपने हमारी रेसिपी का मेन पार्ट तो यकीनन आपके मुंह में भी पानी आ गया होगा बिकॉज़ इतनी यमी सी लग रही थी ना ये और उसके अलावा अभी हमने इसमें थोड़ी सी धनिया पुदीना और अदरक के कुछ टुकड़े ऐड करेंगे उसके बाद हमने इसे सर्व करना है और अब जो मतलब गरम-गरम निहारी गरम और गरम-गरम नान हो उसके साथ या फिर चावलों की रोटी या जो जो रोटी आपको पसंद है तो उसके साथ जब आप इसे खाएंगे ना यकीन करें आपको इतना मज़ा आएगा तो जी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उस, उसकी भी लिंक मौजूद है उसके अलावा मैंने फेसबुक पे भी पेज बनाया हुआ है तो आप मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं उसकी भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी तो अपनी दुआ में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़